गाइस गाड़ी नहीं, गाड़ी मामा नहीं कि जाइछन्ति। हम एना सेपुड़ को जीवु माने हम जो फैक्ट्री अछि म सेठी एना चल चल जीबे गाड़ी खाली नबो गाड़ी नहीं कि जीवा चलो जीवा। गाइस देखुवे मुझे गाधे बाधे पलि आबे मुझे सांगे सांगे गाधेली दीदी भी आसी सारे मुझे सांगे सांगे जस्ट गाधे आईली। गाइस मु शनिवार दिन किसी वीडियो बनईनी कहीं शनिवार दिन किसी काम थिला बिकज आमर सोमवार माने काली आमर फैक्ट्री पूजा हम माने नुआ ओपनिंग कर पूजा अच्छी आई कि बनई पाइलिनी तो तापाई गैस मैप कर डेली टार्गेट 5 दिन रखीदी किंतु काली गोटे कम थिला आम ठाकुर किणा कि सब जिनस कलु नना बुझाबुझी कलु आई शनिवार दिन बनई पाइलिनी तो ठीक अच्छे गैस देखिया काली मु बाई मिस्टेक बाहर मु ब्लॉग बनैर बहुत ही किंतु मु को ये बनई पाइलिनी से पूजा अच्छी बोले काली झड़ा झड़ी धुआ धुई सब है मो दीदी भी आसी सारे मुझे आनी सारे आनी खाया पीया सब हो सारे एवं मुझे 3टा बेले सुट कर मुझे दीदी गोटे भल जिनसटे आनी दीदी को मिनी फैन आप सब जानते यार एवं मुझे अनबॉक्सिंग करदे मु खाली आपण मानक देखेबी तार पिक्चर सब केमती कौन रोचे केमती कौन दीदी तो फाइनाली आसी सारे चलते यार अनबॉक्सिंग करवा दीदी जानी माने सेमती किसी नुह जे दीदी जानी कि सरप्राइज एटा दीदी जानी किंतु आम कहीलु आणबू बोली आटा आसी जाइला तो से आसवा पूर्व ही आसी जाइला माने से हॉस्टेल आसला आज आम यहाँ काली रविवार शनिवार दिन डेलीवर हो जाता चलते ये अनबॉक्सिंग करवा आटा बढ़िया जिनस बहुत कुनी फैन आ रेटिंग भी बहुत अच्छे आम यहाँ मगेलु मेसो रू मगेलु एमती किसी फैन दूसरी यार टिके गाइस एवं गाइस देखा दूचे यहाँ बहुत भल रेटिंग अच्छी यार आम देखुलु मेसो 5 स्टार रेटिंग यार रोचे ये फैन देखुए यहाँ बहुत कुनी फैन आउ यार फीचर भी बहुत बड़ बड़ अच्छे यहाँ हूँ लेवल 2 यहाँ हूँ लेवल 3 आउ यार पवन भी गाइस बहुत बढ़िया रोचे बढ़िया पवन रोचे या आहरी गोटे भल जिनस भी अच्छी यहाँ एक्चुअली स्टडी टेबुल उपर रखिकी यहाँ पढ़ती माने जो मो दीदी हॉस्टेल रुए फैन फैन अलाउड नहीं यहाँ गोटे स्टडी टेबुल उपर रखती रखिकी जो रात्रि भी पढ़ती आया देखुए लाइट भी अच्छी एलईडी लाइट पूरा आखि कौन कर दूची यहाँ हूँ डीम लाइट यार 2टा लाइट दूची गोटे पावरफुल लाइट दूची आ गोटे डीम लाइट दूची यहाँ स्टडी टेबुल भी पढ़ाई तो बहुत कुनी फैनटे बहुत कुनी फैनटे मात्र एति बड़ फैनटा हे मो दी तो गाइस जदि आपको ये फैनटा भल लगी आप मत जरूर कहे आउ या रेटिंग भी बहुत भल अच्छी यहाँ माने चार्जिंग वाला देखुए ये आपटा को भी चार्ज करें या सांगे सांगे मोबाइल रे भी चार्ज हो पारे माने या थ्रू यहाँ चार्ज हो सारा जब आप घरे किसी लाइन माइन भी नोड़ या दिहरु ही मोबाइल भी चार्ज करें आईटा आम चार्ज करके अलरेडी देखीदेचु आईटा बहुत भल कम कर ठीक अच्छे गाइस देखुए एमती किसी रोचे तो ये मुझे जाऊँगी आ गए कम अच्छे मोर मैंने फैक्ट्री को जी ठीक अच्छे चलते गाइस जी आसिक देखिए तो गाइस देखु पारे मुझे जस्ट ब्लॉग बनाऊँगी अच्छे बहुत काम थिला काली आमर फैक्ट्री पूजा अच्छी आए सब गाड़ी माड़ी धुआ धुई है घर धुआला फैक्ट्री धुआला मुझे 11टा
ଏବେ କେତେ ବାଜିଲା 8ଟା 9ଟା 10ଟା ଖଣ୍ଡେ ହେଇଯିବ ମାନେ ସେତେବେଳେ ଏବେ ବ୍ଲଗ୍ ଏଣ୍ଡ କରୁଛି। ମାନେ ବହୁତ ଆଜି ଡେରି ଆଉ ବାଧା ବହୁତ ଲାଗିଲାଣି। ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଧୁଆ ହେଲା, ତାପରେ ଠାକୁରଙ୍କ ସବୁ ଜିନିଷପତ୍ର ହେଲା, ଗାଡ଼ି ମାଡ଼ି ଧୁଆ ହେଲା। ମୋର ପେସେନ୍ସ ନେଇ କହିବାକୁ ଖାଲି ବ୍ଲଗ୍ଟା ଏଣ୍ଡ କରୁଛି। ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍ ଏଇଠି ଶେଷ ହେଲା। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥାଏ ଲାଇକ୍ ସେୟାର କମେଣ୍ଟ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଜରୁର କରିବେ। ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍ ଏଇଠି ଶେଷ କରିବେ। ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।